The motto of NSS, not me, but you, reflects the essence of democratic living and upholds the need for selfless service. I would now like to welcome among us Ms. Babita Singh with a virtual bouquet as a token of gratitude. Thank you so much, ma'am, for joining us. Yoga Karmasu Kaushalam, which means the art of working skillfully, is yoga. Yoga is a way to feel the inner peace of the body and a gateway to a happy soul. Meditation is nothing different from controlled breathing. So if someone can breathe, then he can do yoga as well. Yoga and meditation are the simplest ways to keep oneself calm, composed, and fit without extra supplements or pills. But in this world of science and technology, yoga is losing its true value. Through this session of NSS, NSS unit of Shivaji College, we want to celebrate the essence of yoga and its importance in our day-to-day life. Before starting, to kindly introduce our speaker and say a few words. Thank you, Muskan. Babita ji, aapka bahut bahut dhanyavad ki aapne time nikala hamare is program ke liye. बबत अपने सारे पार्टिसिपेंट्स को मैं बताना चाहूंगी कि बबीता जी एक बहुत ही एक्सपर्ट योगा और मेडिटेशन ट्रेनर हैं जिनका कई सालों का एक्सपीरियंस है और हमने उनसे रिक्वेस्ट की कि आज का समय ऐसा है कि लोग कोरोना से तो रिकवर कर जा रहे हैं लेकिन रिकवरी के बाद लोगों को बहुत सी प्रॉब्लम्स हो रही हैं. काफी समय तक चेस्ट पेन चल रही है, कफ प्रॉब्लम रह रही है, एंजाइटी इश्यूज आ रहे हैं और भी कई प्रॉब्लम्स हैं, जैसे जिनके 5 से ज्यादा सिम्टम्स हैं उनको कोई ना कोई सिम्टम कंटिन्यू कर रहा है और इस वजह से परेशानी, एंजाइटी और ये सब भी हो रहा है. और इतने समय में हमने पाया कि एलोपैथी के पास तो कोविड का पता नहीं कितना इफेक्टिव इलाज है या नहीं है, कई एक्सपेरिमेंट्स भी होते रहे हैं, बट जो लोग योगा में रेगुलर रहे हैं, योगा करने में रेगुलर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं सक्सेसफुली कोविड से डील कर पा रहे हैं. अब पोस्ट कोविड इश्यूज को रिजॉल्व करना भी एक बड़ी बात है और इसीलिए हमारे एनएसएस टीम मेंबर्स ने ये डिसाइड किया कि ये पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशंस को रिजॉल्व करने के लिए हम योगा और मेडिटेशन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करें. और हमने बबीता जी से रिक्वेस्ट की और उन्होंने हमारे लिए ये समय निकाला है. मैं आप सबको कहना चाहूंगी इन 3 दिनों का पूरा फायदा उठाइए. जो आप लर्न करेंगे वो सिर्फ आपके नहीं, आपके आसपास भी जो योगा, जो पोस्ट कोविड लोग हैं उनको रिकवर करने में, फास्ट रिकवरी में उनकी हेल्प करेगा. 3 दिन आप सारे स्किल्स सीखिए, कौन सी प्राणायाम है सीखिए, कौन से पोस्चर्स हैं जो हेल्प कर सकते हैं और मेडिटेशन से कैसे माइंड को रिलैक्सेशन मिलता है ये भी हम सब सीखेंगे. आप सबको इस बात के लिए दोबारा कहना चाहूंगी, डोंट मिस इवन अ सिंगल मिनट ऑफ दिस सेशन बिकॉज दिस विल बी वेरी यूजफुल टू यू. थैंक यू वेरी मच बबीता जी वंस अगेन फॉर स्पेरिंग टाइम फॉर us to teach us this very informative yoga and meditation technique for post COVID rehabilitation. Thank you very much and welcome. Thank you so much, ma'am, for your thoughtful words. Before handing over this virtual mic to our speaker, Ms. Babita Singh, I would also take this opportunity to introduce her to our audience. Ms. Babita Singh is an award-winning yoga coach in All India Yoga Championship. Her aim is to work in challenging environment that allows her to enhance her professionalism while at the same time being resourceful, innovative, and flexible. Ms. Babita Singh has been conducting International Yoga Day in DDA sports complexes since 2014. She has been working as a jury team in National Yogasan Sport Federation and in Delhi Yogasan Sports Association affiliated by Government of India. She is also a panel member at Yoga Jury Team CBSE and also a member of jury team in CBSE Yoga Championship. Ms. Babita has been working as a yoga teacher since 2018 in Venkateshwar International School, Dwarka.
Without any further delay, I will hand over this session to Babita ma'am. थैंक यू, थैंक यू सो मच. आप सभी को मेरा नमस्कार. फिर से आप सभी को मेरा नमस्कार. डॉक्टर शिव कुमार सहदेव जी, प्रिंसिपल शिवाजी कॉलेज, NSS कन्वीनर डॉक्टर रुचिरा टिंगरा जी, आपको मेरा हृदय से अभिनंदन, नमस्कार, धन्यवाद. आपने मुझे इस वर्कशॉप में आमंत्रित किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद. मैं धन्यवाद करूंगी मैम मृदुला मैम का, धन्यवाद आपने मुझे आमंत्रित किया. मैं धन्यवाद करूंगी हृदय से अपनी NSS टीम का, धन्यवाद. आज हम सब मिलकर योग अभ्यास शुरू करते हैं. आज आप सभी जानते हैं कि कोरोना बहुत तेजी से बढ़ रहा है, एक महामारी की तरह बहुत भयंकर रूप से. अब कोरोना ठीक हो गया तो उसको रिकवर करना भी जरूरी है. पोस्ट कोविड पे हम आज का योग अभ्यास शुरू करेंगे, शुरू कर लेते हैं, क्योंकि पोस्ट कोविड पे वर्कआउट करना बहुत ज्यादा जरूरी है. हम शुरू करते हैं अपने योग अभ्यास को. अपने हाथों की ज्ञान मुद्रा बना लेंगे, अपनी कमर गर्दन को सीधा कर लेंगे, लंबी गहरी श्वास भरते हुए 3 बार ओम का जाप करेंगे. जितना लंबा गहरा श्वास आप भर सकते हैं उतना लंबा गहरा श्वास भर लीजिए. डीप इनहेल, ओम चेंट करते हैं, फील करेंगे कि हमारे अंदर पॉजिटिविटी आ रही है, हमारे विचार सकारात्मक हो रहे हैं, हम ठीक हो रहे हैं. कोविड पेशेंट को ये ध्यान रखना है, ये सोचना है कि हम ठीक हो रहे हैं, हम ठीक हो चुके हैं. फिर से लंबी गहरी श्वास भरेंगे और फिर से एक बार ओम का जाप करेंगे. लंबा गहरा श्वास भरते चले जाएंगे. हम महसूस करेंगे कि आपकी बॉडी की थकान दूर हो रही है, आपकी बॉडी में बहुत सारी एनर्जी आ रही है, हीलिंग पावर बढ़ती जा रही है आपकी. फिर से ओम चैंटिंग करेंगे एक बार. अपने लंग्स को ताकतवर महसूस करेंगे, अपने हार्ट मसल्स को ताकतवर महसूस करेंगे. जब हम ओम चेंट करते हैं तो हमें ये सब लाभ होते हैं. तो कोविड पेशेंट्स को ध्यान रखना है और कोविड के बाद कि हमें ओम चेंटिंग बहुत सारी करनी है, बट शुरू में धीरे धीरे 3 से 5 से और धीरे धीरे उसे बढ़ा सकते हैं. आगे हम ब्रीथिंग एक्सरसाइज शुरू कर देते हैं. सबसे पहले हम चेक करेंगे कि आपका राइट साइड तेज चल रहा है या फिर लेफ्ट साइड तेज चल रहा है. अपना राइट साइड बंद करेंगे, लेफ्ट साइड से एक्सहेल करके देखेंगे. 2 टाइम्स आपको एक्सहेल करना है अपने राइट साइड से. आप अपने लेफ्ट साइड से चेक करेंगे, 2 टाइम एक्सहेल करना है. हमें पता चल गया कि हमारा कौन सा साइड तेज चल रहा है, राइट साइड तेज है या फिर लेफ्ट साइड तेज है. जो साइड हमारा तेज है उसी से हमें स्टार्ट करना है, शुरू करना है, जिससे कि बॉडी में ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन जाए. जितनी ज्यादा ऑक्सीजन जाएगी उतनी ज्यादा बॉडी की हीलिंग शुरू होगी. तो हम करते हैं, राइट को बंद कर लेते हैं और लेफ्ट से इनहेल एक्सहेल शुरू करते हैं. इनहेल करेंगे, लंबा गहरा श्वास भरते चले जाएंगे. लंबा गहरा श्वास,
I think there is some network connection issues with ma'am. We will start shortly. थोड़ा सा नेटवर्क इश्यू हो गया था. हम स्टार्ट करेंगे. राइट से इनहेल करेंगे, लंबा इनहेल करते चले जाएंगे, लंबा एक्सहेल करते चले जाएंगे. जितना गहरा श्वास भर सकते हैं उतना गहरा श्वास आप भरेंगे, जितना गहरा श्वास निकाल सकते हैं उतना गहरा निकालेंगे. एक बार फिर से डीप इनहेल, डीप एक्सहेल, डीप इनहेल, डीप एक्सहेल, अगेन डीप इनहेल, डीप एक्सहेल. जब हम कोविड से उठकर आते हैं, कोविड ठीक हो जाता है तो उसके बाद बहुत सारी हिम्मत नहीं होती है वर्कआउट करने की, तो धीरे धीरे हम करेंगे ब्रीथिंग एक्सरसाइज से शुरू करते चले जाएंगे. अब दूसरी साइड से करेंगे, हम लंबा गहरा श्वास भरते चले जाएंगे, डीप इनहेल, डीप एक्सहेल, फिर से डीप इनहेल, डीप एक्सहेल, एक बार फिर से डीप इनहेल, एक बार फिर से डीप एक्सहेल, लंबा गहरा श्वास भरते चले जाएंगे. महसूस करेंगे कि बॉडी हील हो रही है, महसूस करेंगे कि बॉडी की थकान दूर हो रही है. नेक्स्ट प्रैक्टिस शुरू करते हैं. अपनी फिंगर्स को फैला देंगे और अपने स्टमक पर अपने पूरे हाथों को रखेंगे, फिंगर्स को रखेंगे. जब आप इनहेल करेंगे तो आपका स्टमक बाहर की तरफ, जब आप एक्सहेल करेंगे तो स्टमक अंदर की तरफ. इन आउट करना है आपके अपने स्टमक को. श्वास भर लीजिए, इनहेल करिए, इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, अगेन इनहेल, एक्सहेल, अगेन इनहेल, एक्सहेल. फिर से इनहेल करेंगे और एक्सहेल करते चले जाएंगे, रिलैक्स करेंगे. नेक्स्ट ब्रीथ करते हैं. अपने हैंड्स को इस तरीके से अपनी चेस्ट पर लगाएंगे, ग्रिप करके रखेंगे, बहुत अच्छे से ग्रिप करके रखेंगे और लंबा गहरा श्वास भरते चले जाएंगे. डीप इनहेल अप, डीप एक्सहेल डाउन, डीप इनहेल अप, एक्सहेल डाउन, डीप इनहेल अप, एक्सहेल डाउन, डीप इनहेल अप, एक्सहेल डाउन. ये आपके लंग्स को बहुत ताकतवर करता है, स्टेमिना बढ़ाता है. नेक्स्ट प्रैक्टिस करेंगे. अपने नोज से इनहेल करेंगे और अपने माउथ का पाइप बनाएंगे और एक्सहेल करते चले जाएंगे. 3 times ये प्रैक्टिस करनी है सारी हमें. धीरे धीरे बढ़ाना है प्रैक्टिस को, क्योंकि जब कोरोना होता तो बैठने की हिम्मत नहीं होती, बहुत देर तक खड़े होने की हिम्मत नहीं होती, तो ये प्रैक्टिस हम लेट कर भी कर सकते हैं. सो हम नोज से शुरू करेंगे. इनहेल, लंबा गहरा श्वास भरेंगे, डीप इनहेल, लिप का पाइप बनाएंगे, एक्सहेल करते चले जाएंगे, लिप से माउथ से एक्सहेल करते चले जाएंगे. फिर से इनहेल करेंगे अपने नोज से, एक्सहेल करेंगे अपने लिप का पाइप बनाकर, जिससे जो हमने मेडिसिन खाई है उसका साइड इफेक्ट ना हो, सारा बॉडी से बाहर आ जाए. एक बार फिर से करेंगे. इनहेल करेंगे, पाइप बनाकर एक्सहेल करते चले जाएंगे, जितना आप निकाल सकते हैं बाहर एक्सहेल कर सकते हैं. अगली प्रैक्टिस हम स्टार्ट करेंगे. लंबा इनहेल नोज से करेंगे और माउथ को ओपन करके एक्सहेल कर देंगे. नोज से इनहेल करेंगे आप और माउथ को ओपन करके एक्सहेल करते चले जाएंगे. चलिए शुरू कर लेते हैं. माउथ को ओपन करके एक्सहेल करेंगे. फिर से इनहेल करेंगे, लंबा गहरा श्वास भरते चले जाएंगे और माउथ को ओपन करके एक्सहेल करते चले जाएंगे. एक बार फिर से इनहेल करेंगे नोज से,
और माउथ से एक्सहेल करेंगे ओपन करके। एक बार अंतिम बार इनहेल करेंगे, खूब सारा इनहेल करेंगे, जितना इनहेल आप कर सकते हैं उतना इनहेल आप करेंगे और एक्सहेल करते चले जाएंगे माउथ से। जो रिलैक्स वाली सांस हम कैसे लेते हैं माउथ से, काफी कूल फील करते हैं, वही वाली सांस हमें लेनी है। फिर से एक अंतिम बार कर लेते हैं, श्वास को लंबा भरेंगे, इनहेल करेंगे डीप इनहेल और डीप एक्सहेल। नेक्स्ट प्रैक्टिस करते हैं हम बैलून ब्रीथ, जो कि हमारे लंग्स के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इनको भी हमें 3 times ही करना है। और ध्यान रखिए, जब पोस्ट कोविड पर होते हैं हम, तो हमें ध्यान रखना है कि हमें बैठ के भी कर सकते हैं, लेट के भी, खड़े होके, थकाना नहीं है बॉडी को, बॉडी में एनर्जी डालनी है। नोज से इनहेल करेंगे और अपने हाथ को इस तरीके से ग्रिप करेंगे, लगाएंगे कि आपने बैलून पकड़ा हुआ है। एक्सहेल करते चले जाएंगे, बैलून को पूरी तरह से फुला देना है। फिर से इनहेल करेंगे नोज से और बैलून को फिर से फुलाएंगे। एक बार फिर से इनहेल करेंगे लंबा गहरा श्वास भरेंगे खूब लंबा और एक्सहेल करते चले जाएंगे। रिलैक्स कर देंगे, पूरी तरह से रिलैक्स करेंगे। I would request all the participants to kindly open their videos. No, ma'am, you're not audible. I'm audible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. आपको मेरी आवाज आ रही है? थोड़ा सा नेटवर्क इश्यू हमारा हो रहा है। I'm audible. आपको मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी मैम। ओके डन, स्टार्ट करते हैं। ये थोड़ा सा नेटवर्क इश्यू हो रहा है, कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा धीरे धीरे। फिर से ये लास्ट हम करते हैं प्रैक्टिस। इनहेल करेंगे नोज से, अपने हैंड्स को सामने रखते हुए एक्सहेल करते चले जाएंगे। रिलैक्स करेंगे। अब हम थोड़ा सा वार्म अप करेंगे बॉडी को, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी एक्सरसाइज करेंगे, जिससे कि बॉडी की मसल्स में स्ट्रेंथ आनी शुरू हो जाए। वो स्टैंडिंग वर्कआउट करेंगे, क्योंकि हमने अंदर से बॉडी को कर लिया है हिली। खड़े हो जाएंगे हम, अपनी नाक से मूवमेंट करना शुरू करेंगे, अपने हैंड्स को अपनी बैक पे रखेंगे, गर्दन से मूवमेंट करेंगे राइट साइड लेफ्ट साइड, फिर से राइट साइड लेफ्ट साइड। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। धीरे धीरे अप एंड डाउन, अपनी गर्दन को पीछे की तरफ लेके जाएंगे, देन सेंटर बैक, सेंटर बैक, सेंटर बैक, सेंटर। रिलैक्स करेंगे, अपने फिंगर्स को अपने शोल्डर पर रखेंगे और धीरे धीरे सर्कल बनाएंगे, बहुत धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे, क्योंकि बॉडी थकी है, लेकिन बॉडी में ब्लड का आपको सर्कुलेशन बनाना, ब्लड सर्कुलेशन बनना चाहिए बॉडी में। तो धीरे धीरे हम करते चले जाएंगे, सर्कल बनाते चले जाएंगे अपने हाथों से, अपने हाथों से सर्कल बनाएंगे। यस, क्लॉक, एंटी क्लॉक, एंटी क्लॉक भी बनाएंगे सर्कल, जिससे कि बॉडी के हर पार्ट में ब्लड सर्कुलेशन बनता चला जाए आपका। यस, रिलैक्स करेंगे, ये ठीक है, रिलैक्स करेंगे, हैंड्स अप एंड डाउन करेंगे, मैक्सिमम स्ट्रेचिंग देंगे, जैसे आप कंफर्टेबल होके, बॉडी को थकने ना दें, कंफर्टेबल होके आप स्ट्रेचिंग करेंगे। धीरे धीरे हम अपनी बॉडी प्रैक्टिस को बढ़ाते चले जाएंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, रिलैक्स करेंगे,
अपने लेग्स के बीच में गैप डालेंगे, हाथ को इस तरीके से रखेंगे और ट्विस्ट करेंगे, अपनी बॉडी को ट्विस्ट करते चले जाएंगे, राइट साइड लेफ्ट साइड, राइट साइड लेफ्ट साइड, राइट साइड लेफ्ट साइड। बहुत ज्यादा स्ट्रेचिंग नहीं देनी है, धीरे धीरे करना है, हमें ध्यान रखना है, बट बॉडी को मूवमेंट जरूर करना है, क्योंकि जब हम कोविड में होते हैं तो हमारी बॉडी, हम लेटे रहते हैं, थक जाती है, साइड में हल्का सा, बिल्कुल डाउन नहीं जाना बट हल्का सा। सो बॉडी ना बहुत ज्यादा लेटी रहती है, थक जाती है, ब्लड सर्कुलेशन पूरी बॉडी में नहीं पहुंच पाता, तो हम इस तरीके से थोड़े थोड़े धीरे धीरे करके पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट बना रहे हैं, बॉडी को हर सेल पे, हर टिश्यू पे काम कर रहे हैं धीरे धीरे, कि बॉडी में स्ट्रेंथ आती चली जाए, क्योंकि काफी वीकनेस भी आ जाती है। अब हम ट्विस्ट करेंगे, अपनी बॉडी को ट्विस्ट करते चले जाएंगे, थोड़ा थोड़ा ट्विस्ट करेंगे, धीरे धीरे ट्विस्टिंग करेंगे। जब भी हम खड़े हों तो हमें ऐसे कर लेना चाहिए, ट्विस्टिंग करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5। कोविड के बाद ना बहुत फास्ट नहीं करना चाहिए, वैसे हम अगर नॉर्मल होते हैं तो हम फास्ट कर लेते हैं, बट कोविड के बाद हमें फास्ट नहीं करना चाहिए, स्लो स्लो अपने बटक्स मूवमेंट करेंगे, बॉडी के हर सेल पे काम करते चले जाएंगे, सर्कल बनाते चले जाएंगे धीरे धीरे, अपने हैंड्स को अपनी बैक पे रखेंगे, अपने बटक्स को सर्कल में घुमाएंगे इस तरीके से, जिससे कि धीरे धीरे, बिल्कुल धीरे धीरे, 1, 2, 3, 4 रिलैक्स करेंगे, एंटी क्लॉक करेंगे, 1, धीरे आप साइड में झुकते चले जाएंगे इस तरीके से, अब अपना लैग मूवमेंट करेंगे, आप धीरे से अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन। इसी तरह से बैक साइड करेंगे, हम अपना लैग खींचेंगे पीछे की तरफ, अपना लैग खींचेंगे इस तरीके से, यस, चेंज करेंगे अपना लैग अदर साइड से, अपने लैग को ऐसे स्ट्रेचिंग देंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे, यस, धीरे धीरे अपने लैग्स को इस तरीके से खींचेंगे, क्या ये हम अपनी पूरी बॉडी पर काम कर रहे हैं धीरे धीरे, क्या अब अपने हील्स को, अपने हाथों को अपनी कमर पे रखेंगे और अपने हील्स को अप एंड डाउन करेंगे, ऊपर नीचे करेंगे इस तरीके से, 1, 2, 3, 4, 5 रिलैक्स कर दीजिए, इतना ही करना है आपको। अब हम आसन करना स्टार्ट करते हैं, छोटा सा थोड़ा सा आसन करेंगे थोड़ी देर के लिए, अपने दोनों पैरों के बीच में गैप डालेंगे, लंबी सांस भरते हुए अपने हाथों को ऊपर की तरफ लेके जाएंगे, अपनी पाम्स को बाहर की साइड निकाल देंगे, हील्स को लिफ्ट कर देंगे, लिफ्ट करके रखेंगे, होल्ड करके रखेंगे थोड़ी देर के लिए आप अपने हील्स को, ये आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा आसन है, आपकी काफ मसल्स को स्ट्रेंथ ही करता है, थाइज मसल्स को स्ट्रेंथ ही करता है, आपकी बैक बोन को स्ट्रेंथ ही बनाता है, आपके शोल्डर को स्टेमिना देता है, स्ट्रेंथ ही बनाता चला जाता है, अलाइनमेंट बिल्कुल राइट करता है बॉडी का। धीरे से वापस अपने हाथों को भी नीचे कर देंगे श्वास छोड़ते हुए, एक बार फिर से करेंगे, लंबी गहरी श्वास भरेंगे, अपने हाथों को ऊपर की तरफ लेकर जाएंगे, अपनी हील्स को लिफ्ट कर देंगे और पोस्चर को रोक के रखेंगे, आपके लंग्स के लिए बहुत अच्छा प्रैक्टिस है, थोड़ी सी देर रोक के रखेंगे और सांस छोड़ते हुए वापिस आ जाएंगे। एक और स्टैंडिंग आसन करते हैं हम, कटी चक्रासन, जिसमें हम लंबी सांस भरेंगे, अपने हाथों को सामने लेकर आएंगे, ये ट्विस्टिंग पोस्चर है, और सांस छोड़ते हुए पीछे की तरफ जाएंगे, यहां पर अपनी एक्सेल ना इनहेल नॉर्मल रखना है आपको, रोक के रखेंगे थोड़ी देर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 वापिस आ जाएंगे, फिर से वापिस आएंगे, अपने हाथों को नीचे की तरफ करेंगे, फिर से लंबी गहरी सांस भरेंगे, हाथों को इनहेल करेंगे, हाथों को सेंटर में लेके आएंगे अपने शोल्डर के, और एक्सेल करते हुए साइड में ट्विस्ट करेंगे अपनी बॉडी को, होल्ड करके रखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10
वापस आएंगे, अपने हाथों को नीचे करेंगे। बहुत देर तक स्टैंडिंग वर्कआउट नहीं करना है कोरोना के बाद। और अब हम बैठ जाएंगे, जैसे ही हम उठते हैं वैसे ही हम बैठ जाएंगे, थोड़ा थोड़ा करेंगे, धीरे धीरे करेंगे। अब हम थोड़ा सा भामरी प्राणायाम करेंगे जो कि हमारे ब्रेन पर बहुत अच्छा काम करता है। अपने अंगूठों को लेंगे, अपने कान के अंदर डाल देंगे और हमिंग साउंड निकालना आपको, हमिंग साउंड। लंबी सांस भरेंगे, इनहेल करेंगे अपने नोज से, इनहेल करते चले जाएंगे, जितना इनहेल कर सकते हैं आप इनहेल करेंगे अपने नोज से और हमिंग साउंड करना शुरू कर देंगे। डीप इनहेल, हमिंग साउंड स्टार्ट कर देते हैं। रिलैक्स करेंगे, 3 times हमें हमिंग साउंड करना है। हमिंग साउंड हमारे ब्रेन के ऑर्गन्स को एक्टिव कर देता है, हमारे ब्रेन के ऑर्गन्स को एक्टिव करता है, हमारे ब्रेन को शांत करता है। गुस्सा बहुत आता है तो उसको शांत कर देता है, टेंशन डिप्रेशन स्ट्रेस सब दूर हो जाता है जब हम हमिंग साउंड करते हैं। फिर से करेंगे लंबी श्वास भरते हुए। अगर नींद नहीं आती है रात को, कई बार ये होता है कि जब कोविड पेशेंट होता है तो उसको ना बाद में ठीक होने लगता है, तो कई बार एक डर एक टेंशन रहती है, कभी मैं ठीक हुआ हूं नहीं हुआ हूं, इसका साइड इफेक्ट तो नहीं हो जाएगा, डर अंदर होता है। बट हमिंग साउंड करते हैं तो अच्छी नींद आती है, क्योंकि दिन में तो हम सबसे कनेक्ट रहते हैं, रात को ये कनेक्टिविटी खत्म हो जाती है, हम सोने जाते हैं। लेकिन आंखें बंद होते ही ना ये मन में डर होता है कभी साइड इफेक्ट ना हो जाए, क्योंकि बाहर हम यही सुन रहे हैं ना। सो जब आप हमिंग साउंड करेंगे सो आपको बहुत अच्छी नींद आएगी, गले की प्रॉब्लम्स नहीं होगी, कान की प्रॉब्लम्स नहीं होगी। तो ये याद रखना, एक बार फिर से हमिंग साउंड करेंगे, लंबा गहरा श्वास भरेंगे नोज से और हमिंग साउंड करेंगे। रिलैक्स करेंगे, ध्यान रखेंगे कोविड पेशेंट को टफ प्रैक्टिस ना कराएं, जैसे जैसे उसकी हीलिंग होगी वैसे वैसे कराएंगे। ये नहीं कि योगा में बहुत इजी है, इजी नहीं है, टफ बहुत सारा है, बट हमें उनकी स्ट्रेंथ को उनकी ताकत को बनाना है, इंटरनल भी फिजिकली भी मेंटली भी। सो नेक्स्ट प्रैक्टिस करते हैं अनुलोम विलोम। लेफ्ट से भरेंगे राइट से निकालेंगे, लेफ्ट से भरना शुरू कर दीजिए लंबा गहरा श्वास और राइट से निकालते चले जाइए। फिर से लंबा गहरा श्वास भरिए राइट से और लेफ्ट से निकालते चले जाइए, एक रिदम में एक कोऑर्डिनेशन में। ये बहुत सारा करना है कोविड के बाद, बहुत सारा, इवन कोविड कंडीशन में भी कर सकते हैं। आप सबको करना है, इसको करना है, सुनने के साथ साथ आपको करना है, लगातार करते रहिए आप इसको। हमिंग आपको इनहेल करते रहना है, रुकना नहीं है अभी। लंबा गहरा शुरू कर दीजिए, लंबा गहरा निकाल दीजिए, करते रहिए, आपको रुकना नहीं है। इसके बेनिफिट क्या है, इसके बहुत सारे बेनिफिट है। आपकी बॉडी में 72,000 नाड़ियां है, सभी को शुद्ध करता। आप लगातार प्रैक्टिस करेंगे और सुनेंगे भी, करते करते सुनेंगे, करेंगे। अभी आप जब तक नेक्स्ट प्रैक्टिस नहीं होगी आप करते रहेंगे। लंबा गहरा इनहेल, लंबा गहरा एक्सहेल, फिर इनहेल फिर एक्सहेल। सो ये आपकी पूरी 72,000 नाड़ियों को क्लीन कर देता है, शुद्ध कर देता है बहुत अच्छे से, एक अनुलोम विलोम। और आपके ब्रेन में जो होता है एनर्जी चैनल्स होते हैं जिनको ये ट्रिक करता है, उनको प्यूरिफाई करता है और प्यूरिफाई करके उनको चार्ज कर देता है, जिससे हमारा नर्वस सिस्टम काफी स्ट्रांग हो जाता है। करिए, जब हमें अपना नर्वस सिस्टम स्ट्रांग करना है तो लंबा इनहेल कर लेते हैं, फिर से एक्सहेल कर देते हैं, एक बार फिर से लंबा इनहेल, एक बार फिर से लंबा एक्सहेल कर देते हैं। यस, स्ट्रेस नहीं आता, तनाव नहीं होता, चिंता नहीं होती, क्रिएटिविटी बढ़ जाती है, ऑन द स्पॉट डिसीजन ले सकते हैं हम, ये इसके बेनिफिट है। द नेक्स्ट आसन हम करेंगे वज्रासन। बहुत दिक्कत होती है, हम 14 दिन कोविड में रहते हैं, 14 से 15 दिन, तो क्या होता है डाइजेस्ट भी हमारा ठीक नहीं रहता है,
नहीं हो पाता है, तो हमें वज्रासन में बैठना है जिससे कि हमारा वज्रासन में आप बैठ जाएंगे, आप वज्रासन में बैठ जाएंगे इस तरीके से, आपकी कमर गर्दन पूरा स्ट्रेट रहेगी, सीधी रहेगी। थोड़ी देर के लिए बैठना, ये आपके मेटाबॉलिज्म को बहुत अच्छा करता है। फर्स्ट काफ मसल्स को स्ट्रेंथ ही बनाता है, आपकी हील्स को स्ट्रेंथ ही बनाता है, आपकी बैक को स्ट्रेट रखता है, गर्दन को सीधा, कंधों को सीधा, लंग्स के लिए बहुत अच्छा, और सबसे बड़ी बात है डाइजेस्ट को बहुत अच्छा करता है। मेटाबॉलिज्म बहुत बढ़िया हो जाता है कि जो आप खाएं तो वो डाइजेस्ट हो जाए। थोड़ी देर रोक के रखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 रिलैक्स करेंगे। नेक्स्ट आसन करेंगे हम वक्रासन। बेड पे लेटे लेटे कोविड में ना पूरा कमर थक जाती है, पूरा बॉडी थक जाती है, स्टिफ सी हो जाती है, अनकंफर्टेबल सा लगता है। सो उसको ठीक करने के लिए करेंगे, अपना राइट लेग बेंड कर देंगे, अपना एक पैर मोड़ लेंगे, सेम हैंड को पीछे लेके जाएंगे और दूसरे हैंड से ऐसे ट्विस्ट करेंगे, पीछे की तरफ देखेंगे। ये वक्रासन है, रोक के रखेंगे इसे, थोड़ी देर रोक के रखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 रिलैक्स कर देंगे। हम रिलैक्स करेंगे इस पोस्चर को और चेंज करेंगे, लैग को चेंज करेंगे, दूसरी साइड से करेंगे। बहुत देर होल्ड नहीं करना है, बॉडी को बहुत देर तक थकाना नहीं है, जस्ट कर देंगे, रोक के रखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 रिलैक्स कर देंगे। अब हम लेट जाएंगे, इतनी देर बैठे हैं, इतनी देर बैठा जाएगा कोविड में, तो इतनी देर बैठ के हमें ये थोड़ा थोड़ा करना है, बहुत ज्यादा नहीं करना, थोड़ा थोड़ा। जैसे जैसे हीलिंग बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हम प्रैक्टिस भी बढ़ाते चले जाएंगे। अब हम लेट जाएंगे, लेट के थोड़ा वर्कआउट करते हैं। लेट के अपने दोनों घुटनों को इस तरीके से मोड़ लेंगे, आप लेटेंगे अपने दोनों घुटनों को मोड़ लेंगे, फोल्ड कर देंगे अपने दोनों घुटनों को और एक घुटने को फोल्ड करके अपने स्टमक पर लगा लेंगे, हाथों से ग्रिप कर देंगे उसको, एक घुटने को फोल्ड करके अपने स्टमक पर लगाएंगे इस तरीके से, पंजे को खींच के रखेंगे, अपने एक घुटने को फोल्ड करके या इस तरीके से अपने स्टमक पर लगाएंगे, पंजे को खींच कर रखेंगे, थोड़ी देर होल्ड करके रखेंगे। इस पोस्चर से आपका बैक बहुत अच्छा होता है, बैक के लिए बहुत अच्छा पोस्चर है ये, आपके स्टमक के लिए बहुत अच्छा पोस्चर, आपके स्टमक की मसाज होती है, वायु से रिलेटिव जितनी भी प्रॉब्लम होती है ठीक हो जाती है, गैस, कट्टी डकार, ये सारी प्रॉब्लम्स ठीक होती चली जाती है। धीरे धीरे वापस अपना लैग चेंज करेंगे, दूसरे लैग से करेंगे, अपने स्टमक पर लगाएंगे अपने हाथ को, अपने पैर को स्टमक पर लगाएंगे, पंजे को खींच कर रखेंगे, मैक्सिमम स्ट्रेचिंग देंगे अपने पंजे की, रोक के रखेंगे, आपके स्टमक के लिए बहुत अच्छा प्रैक्टिस है, एसिडिटी नहीं बनने देता है। रिलैक्स करेंगे, वापस आएंगे, दोनों हाथों को सीधा कर देंगे, लेवल योर शोल्डर, अपने घुटनों को फोल्ड रहने देंगे, आपके घुटने राइट साइड की तरफ चले जाएंगे, आपका फेस लेफ्ट साइड की तरफ चला जाएगा। आपकी बैक के लिए बहुत अच्छा प्रैक्टिस है, आपकी बैक मसल्स को फ्लेक्सिबिलिटी बनाता है, स्ट्रेंथ बनाता है, लंग्स के लिए बहुत अच्छा प्रैक्टिस है, लंग्स को ताकतवर बनाता है, स्पेस बढ़ जाता है लंग्स का। वापिस आएंगे धीरे से और दूसरी तरफ जाएंगे, चेंज करेंगे, साइड चेंज करते चले जाएंगे, ऐसे ही अपना फेस डायरेक्शन भी बदलेंगे, डायरेक्शन चेंज कर देंगे हम, थोड़ी देर रोक के रखेंगे, 1, थोड़ी सी देर रोक के रखेंगे, वापिस आ जाएंगे, रिलैक्स कर देंगे अपने पैरों को, रिलैक्स करेंगे अपने हाथों को, रिलैक्स कर देंगे अपनी पूरी बॉडी को, रिलैक्स कर देंगे।
आप धीरे से अपने स्टमक पर आएंगे, ये हमारे लंग्स के लिए बहुत अच्छा प्रैक्टिस है। धीरे से आप अपने स्टमक पर आ जाएंगे। या कोविड के बाद ना थकान बहुत होती है, अपने स्टमक पर आएंगे। कोविड के बाद बहुत सारी थकान हो जाती है, एनर्जी बिल्कुल खत्म हो जाती है, तो उस कंडीशन में क्या करें, सांस लेने में थोड़ी दिक्कत होने लगती है, तो उस कंडीशन में क्या करें, अपने हैंड्स को इस तरीके से क्रॉस में रखेंगे और उसके ऊपर अपना हेड रख देंगे। मकरासन, मकरासन हम करेंगे, रोक के रखेंगे थोड़ी देर, और ये फिजिकली और मेंटली थकान को दूर करता है, स्ट्रेंथ देता है। इसको थोड़ी देर रोक के रखेंगे, स्ट्रेंथ देता है, आपकी पूरी बॉडी को रिलैक्स करता चला जाता है ये पोस्चर। थोड़ी देर रोक के रखेंगे इस पोस्चर को हम, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 रिलैक्स कर देंगे। बाल आसन करते हैं आप, अपने हाथों को अपनी चेस्ट के बराबर में रखेंगे, अपने फेस को जमीन पर रख देंगे, अपना एक लेग फोल्ड करके राइट लेग को फोल्ड करेंगे और बॉडी को पूरा लूज छोड़ देंगे, रिलैक्स कर देंगे। जितना आप अपनी बॉडी को रिलैक्स कर सकते हो उतना आप अपनी बॉडी को रिलैक्स करेंगे, लूज करेंगे। इसको आप प्राकृतिक वेंटिलेटर भी कह सकते हैं, पूरी बॉडी में ऑक्सीजन के फ्लो को बढ़ा देता है, ऑक्सीजन बहुत ज्यादा आपकी बॉडी में अच्छे से आता है। सो इसको डेली करना, थकान दूर हो जाती है, अच्छी नींद आती है, बॉडी की पूरी थकान दूर हो जाती है। साइड चेंज करेंगे, दूसरी तरफ से भी कर लेंगे। यस, बॉडी को पूरा रिलैक्स, जितना आप रिलैक्स कर सकते हैं अपनी बॉडी को रिलैक्स करके छोड़ेंगे, रोक के रखेंगे थोड़ी देर अपनी बॉडी को। हाँ, रोक के रखेंगे आप अपनी बॉडी को, पूरी बॉडी की थकान को दूर महसूस करेंगे, बॉडी में एनर्जी फील करेंगे। अब आप लेट जाएंगे, थोड़ा सा मेडिटेशन करते हैं। आपको ध्यान रखना है कि इतना ही करना है, कोविड के बाद इतना ही प्रैक्टिस करना है, बहुत ज्यादा नहीं करना है। धीरे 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 धीरे, थोड़ा स्टैंडिंग का कर लिया, थोड़ा सिटिंग का करा दिया, जिससे कि हीलिंग होनी शुरू हो जाए। अब हम थोड़ा सा मेडिटेशन करेंगे, सभी लेट जाएंगे, सीधे पीठ के बल लेटेंगे, अपनी कमर के बल लेट जाएंगे, सभी लेट जाइए, अपनी कमर के बल इस तरीके से सीधे लेटेंगे, इस तरीके से आप लेट जाएंगे, अपनी पूरी बॉडी को रिलैक्स कर देंगे, लेट जाइए, डन। आप लेट जाएंगे, लेट जाएंगे, पूरा अपनी बॉडी को रिलैक्स कर देंगे, अपने हाथों के बीच में, अपने पैरों के बीच में गैप डालेंगे, लेट जाएंगे आप सभी अपनी पीठ पर लेट जाएंगे, अपने दोनों हाथों के बीच में गैप डाल देंगे, अपने दोनों पैरों के बीच में गैप डाल देंगे, अपनी पूरी बॉडी को रिलैक्स फील करेंगे, आपकी पूरी बॉडी रिलैक्स हो रही है, आपकी पूरी बॉडी लूज हो गई है, आपकी पूरी बॉडी कंफर्टेबल हो गई है। अपने आप को शव आसन में लेटा दीजिए, आपकी पूरी बॉडी आराम कर रही है, आपकी पूरी बॉडी विश्राम कर रही है, आपकी पूरी बॉडी स्थिर हो गई है, पूरी तरह से स्थिर हो गई है आपकी पूरी बॉडी। अपने लाग फिंगर को देखेंगे, आंखें बंद, आंखें बंद, बिल्कुल बंद, सिर्फ जो मैं बोलूंगी उस पर आपको ध्यान रखना है। अपनी इनहेल को देख लीजिए, अपनी एक्सहेल को देखते चले जाएंगे, आपकी इनहेल कैसी है, आपकी एक्सहेल कैसी है, देखते चले जाइए, आपकी इनहेल लंबी है, आपकी एक्सहेल छोटी है, बड़ी है, कैसी है, देखते चले जाइए अपनी इनहेल एक्सहेल को, लगातार एक कोऑर्डिनेशन में देखते चले जाइए। आप अपना पूरा ध्यान अपने लेग्स पे लेकर आएंगे, अपनी हील्स पर लेके आएंगे, अपने हील्स को पूरा रिलैक्स कर देंगे, पूरा ढीला छोड़ देंगे, उस पर आपका कोई भी किसी भी तरह का कंट्रोल नहीं होगा। अपनी काफ मसल्स को, दोनों राइट और लेफ्ट दोनों काफ मसल्स को रिलैक्स छोड़ देंगे, ढीला छोड़ देंगे, अपने घुटनों को ढीला छोड़ देंगे,
अपनी थाई मसल को पूरा लूज कर देंगे, ढीला कर देंगे, कंफर्टेबल कर देंगे, अपने स्टमक की मसल्स को ढीला कर देंगे, आराम कर देंगे, रिलैक्स कर देंगे, और रिलैक्स, पूरा रिलैक्स। अपने लंग्स को रिलैक्स करते चले जाएंगे, ढीला छोड़ते चले जाएंगे, अपने हैंड्स को रिलैक्स करेंगे, कंफर्ट करेंगे, बिल्कुल विश्राम, आपकी पूरी बॉडी स्टैचू, आपके ब्रेन में कुछ ना कुछ चल रहा है, आंखें बंद होते ही कुछ ना कुछ चल रहा है। अभी कोरोना से ठीक होकर आए हैं तो एक डर है, एक चिंता है, एक घबराहट है। डरना नहीं है, डर के आगे जीत है। हिम्मत से, हौसले से, धैर्य से काम करना है हमें। इस कोरोना को हम हरा देंगे, बिल्कुल हराएंगे। रात कितनी भी लंबी हो, सवेरा जरूर होता है। दुख कितना भी बड़ा हो, लेकिन उसका अंत जरूर होता है। बस हमें हारना नहीं है, हमें टूटना नहीं है, हम जीतेंगे। फिर से वही दिन वापस आएंगे, हम फिर से स्कूल कॉलेज जाएंगे, फिर से वो सुख के दिन, वो मस्ती भरे दिन फिर से आएंगे। अपने मन में सोचिए, पॉजिटिविटी लाइए अपने मन में, सोचिए। जब आप सांस भरते हैं तो आपकी बॉडी में पॉजिटिविटी आती है, जब आप सांस निकालते हैं तो नेगेटिविटी आपकी बॉडी से बाहर जा रही है। कोरोना हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, किसी को नहीं होगा। जो कोरोना हमें दिखाई नहीं देता, अगर वो इतना भयानक रूप धारण कर सकता है, इतनी टाइट चेन बना सकता है, तो हम सबको दिखते हैं एक दूसरे को, तो क्यों नहीं हम योग की चेन बना लेते हैं, मिलकर चेन बनाएंगे। हम योग की चेन बनाएंगे और कोरोना की चेन को तोड़ देंगे, हमेशा के लिए खत्म कर देंगे उस कोरोना को। हम एकजुट होकर ये काम करेंगे, धैर्य से, हिम्मत से काम लेना है, हम थोड़ा सा सब्र से काम लेना है। परिस्थिति कितनी भी कठिन हो, पर उसका हल तो हमें ही सोचना है। हमने ये सोचना है कि परेशानी, माना परेशानी बहुत बड़ी है, बट ये परेशानी इसलिए है कि इससे बड़ी परेशानी से हमें बचाया जा सके। आई है, जाएगी, हमारे हिम्मत से, हमारे हौसले से, हमारे धैर्य से, हम सब मिलकर इसको हरा देंगे। लंबी सांस भरते चले जाएंगे, जितनी लंबी गहरी सांस आप भर सकते हैं, योग से, योग के दीपक से हम इस अंधेरे को मिटा देंगे। ये अपने मन में विचार, कहते कि सकारात्मकता कहां से लाए। सकारात्मकता ये है कि योग का दीपक इतना तेज जलाएंगे हम कि अंधेरा भाग जाएगा, कोरोना डर जाएगा। इतना ताकतवर अपने ओरे को बना देंगे हम योग से कि वो कोरोना हमारे देश या पूरे विश्व से दूर चला जाएगा, हमारे ओरे से, क्योंकि योग हमने बनाया है और हम इस योग से ही पूरे विश्व को इस कोरोना मुक्त कर देंगे। इस हिम्मत को, इस धैर्य को नहीं छोड़ना है, हिम्मत रखनी है हमें डरना नहीं है, बिल्कुल नहीं डरना है। परिस्थितियों को देखकर घबराना नहीं है, पीछे नहीं हटेंगे हम, योग की चेन बनाएंगे, हम जरूर बनाएंगे मिलकर, छोटे बड़े, बच्चे बूढ़े सब मिलकर। हमें अब अपने अपनों को नहीं खोना है, अब नहीं, हम नहीं खोएंगे अपनों को, ना हमें अपनों से दूर होना है और ना ही अपनों को अपने से दूर होने देना है। हम योग करेंगे और निरोग रहेंगे, अपनी पूरी बॉडी को रिलैक्स करते चले जाएंगे। आपके अंदर ये थॉट आ गए हैं, पॉजिटिव थॉट आ गए हैं सारे कोरोना के हराने के, और मुझ पर कोई भी कोरोना के साइड इफेक्ट नहीं होंगे, कोई भी नुकसान नहीं होंगे मुझ पर, मैं हेल्दी हूं, मैं फिट हूं, मैं खुश हूं, ये सोचना है। मैं बिल्कुल खुश हूं, बहुत खुश हूं। अपने आईब्रो के बीच में एक लाइट महसूस करेंगे, वो एनर्जी लाइट है, व्हाइट कलर की। व्हाइट कलर की लाइट हमेशा, व्हाइट कलर बॉडी में शांति देता है, हमेशा शांति का प्रतीक है व्हाइट कलर। और साथ में ऐड कर देंगे हम ग्रीन लाइट, जो हरियाली का, खुशी का प्रतीक होता है। दोनों को एक साथ देखेंगे अपने आईब्रो के बीच में हम,
अब इनको आपस में मिलते हुए देखेंगे, हम महसूस करेंगे कि हमारी बॉडी व्हाइट और ग्रीन लाइट में पूरी मिक्सअप हो गई है। इसका मतलब हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारी पॉजिटिविटी है, बहुत सारी खुशियां हैं, बहुत सारा आनंद है, बहुत सारा सुख है हमारे पास। नेगेटिविटी को बॉडी से बाहर जाते हुए देखिए। जब आप सांस लेते हैं तो आपकी बॉडी में पॉजिटिविटी आ रही है, जब आप सांस छोड़ रहे हैं तो नेगेटिविटी बॉडी से बाहर जा रही है। बॉडी में बहुत सारे हैप्पीनेस हार्मोन्स बन रहे हैं, महसूस करते चले जाइए। बॉडी से नेगेटिव हार्मोन्स, सैडिंग हार्मोन्स बॉडी से बाहर निकल रहे हैं, देखते चले जाइए अपनी सांसों के साथ। ये लाइट का प्रकाश आपकी पूरी बॉडी में, इसकी किरणें आपकी बॉडी में फैल रही है, आपके शोल्डर्स में, आपके हैंड में, आपके स्टमक पर, आपके लंग्स पर, आपकी थाइस पर। महसूस करिए, देख जाइए एक बार इस लाइट को। ये लाइट आपकी बॉडी में एंटर कर चुकी है, ये आपके ईश देवता की है, आपके परमात्मा की है। अपनी आईब्रो के बीच में, इस लाइट के बीच में, जिसको भी आप अपना आइडियल समझते हैं, अपना परमात्मा समझते हैं, अपने जीवन में अपना सब कुछ समझते हैं, उसको स्थान दीजिए अपनी आईब्रो के बीच में और लाइट के बीच में। उसको देखते चले जाइए, उसकी छवि को देखते चले जाइए, कैसा है वो। अब हम उनसे प्रेयर करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि इस संकट की घड़ी में हमें संभाल लीजिए, सहारा दीजिए, हमें हिम्मत दीजिए, हौसला दीजिए, इस नदी से हमें पार कराइए, हमें एक नैया दे दीजिए। अपने इष्ट देवता से आप प्रार्थना कर रहे हैं, नमन कर रहे हैं लगातार एक कोऑर्डिनेशन में। आंखें बंद हैं, आपकी बॉडी पूरी तरह से रिलैक्स है, आपके परमात्मा साक्षात आपको दिख रहे हैं, आपके आइडियल्स साक्षात आपको दिख रहे हैं, उनकी वेशभूषा, उनका पहनावा, उनका बैठना खड़ा होना सब दिख रहा है, उनका तेज, उनका प्रकाश आपकी बॉडी में आ रहा है और वो आपकी बॉडी में बहुत सारी एनर्जी भर रहा है, ताकत भर रहा है, थकान दूर कर रहा है, स्ट्रेस दूर कर रहा है आपकी बॉडी का। आपकी बॉडी में स्ट्रेंथ, ताकत, एनर्जी बहुत सारी आ रही है, बहुत सारी। इस यूनिवर्स में जितनी एनर्जी है ना, सारी आपकी बॉडी में एंटर कर रही है। इस यूनिवर्स में जितनी खुशियां है ना, वो सारी आपकी बॉडी में एंटर कर रही है। महसूस करते चले जाइए, इस यूनिवर्स में जितना लाभ है ना, जितना सुख है ना, वो सब आपकी बॉडी में एंटर कर रहा है। आप देखते चले जाएंगे, आपकी बॉडी में जितना डर, स्ट्रेस, डिप्रेशन, टेंशन, जो भी कुछ है, वो बॉडी से बाहर जा रहा है। आप देखते चले जाएंगे। थोड़ी देर के लिए अपनी बॉडी को इसी तरीके से रिलैक्स कर दीजिए। अपनी श्वासों पर ध्यान देंगे, जितना ध्यान आप अपनी श्वासों पर दे सकते हैं, अपनी इनहेल, अपनी एक्सहेल को देख जाइए एक बार, अपनी पूरी बॉडी को एक बार देख जाएंगे किस अवस्था में है आपकी बॉडी। बॉडी को पूरा रिलैक्स कर देंगे, आप महसूस करेंगे कि आपकी बॉडी बहुत हल्की हो गई है, लाइट हो गई है। अब हम उठकर बैठ जाएंगे करवट में, अब हम सभी उठकर बैठ जाएंगे, अब हम सभी उठकर बैठ जाते हैं। अपने हैंड्स को रब करेंगे, बहुत सारी पॉजिटिविटी आई है, बहुत सारी महसूस करेंगे। अपने फेस पर लगाएंगे, इस एनर्जी को अपने फेस पर लगाएंगे, अपनी बॉडी पर लगाएंगे, महसूस करेंगे कि आप बहुत सारा पॉजिटिव हो गए हैं। देखो, जीवन में आप है ना, तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है, सब कुछ मुमकिन है, इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है। सिर्फ जरूरत है एक चेन की। अगर कोरोना हमें दिखना ही रहा और वो चेन बना सकता है, तो क्या हम उस चेन को नहीं तोड़ सकते? हम तोड़ सकते हैं, हमारे अंदर है ताकत, हमारे यंगस्टर काफी इंटेलिजेंट है और ये काम हमारे यंगस्टर बहुत अच्छे से करेंगे, हम भी करेंगे, हमारे यंगस्टर भी करेंगे, ध्यान रखना है। और अब हम जोर से हंसेंगे, बहुत तेज, जिससे कि स्ट्रेस दूर हो। हाँ, सबको हंसना है, ऐसे नहीं मैम के स्टाइल में, थोड़ा सा डिफरेंट। अपने हाथों को नीचे करेंगे और जोर से निकाल दीजिए अपने मन का
आज चिल्ला के मतलब जोर से हंस दी। हमेशा स्माइल देते हैं हम, हमेशा कुछ बात होती है तो स्माइल देते हैं, लेकिन आज स्माइल नहीं करना है, जोर से हंसना है, बड़ा जोर से आवाज के साथ। जैसे बचपन में हंसते थे ना, छोटे छोटे बच्चे होते थे तो हम क्या करते थे, कुछ नहीं सोचते थे। अब तो ये सोचते फ्रेंड क्या सोचेगी, ये क्या, सब क्या देखेंगे, सब देखेंगे। नहीं, अभी हमें जोर से हंसना है। 1 2 स्टार्ट करते, फिर से करेंगे। देखने में ये बहुत छोटा सा एक हंसी वाली चीज लगती है, लेकिन ये आपके हार्ट को ना बहुत स्ट्रेंथ ही बनाता है, आपके लंग्स को ताकतवर बनाता है। बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो हम एक दूसरे से शेयर नहीं कर पाते हैं, लेकिन जब हम जोर से हंसते हैं ना, तो वो हार्मोन्स ऐसे क्रिएट होते हैं कि ना हमारी बॉडी से ना वो जो वेस्ट टॉक्सिस बॉडी में होते हैं, ब्रेन में, वो सारे थ्रो हो जाते, बाहर भाग जाते। तो हमें ये ध्यान रखना है। थोड़ा क्लैप करेंगे एक्यूप्रेशर्स के लिए इस तरीके से, या हमें कोरोना पेशेंट्स को भी कराना है, यंगस्टर को ये ध्यान रखना है। रिलैक्स। आज हमने जो प्रैक्टिस की, डियर स्टूडेंट्स एंड आप सभी से मैं ये बताऊंगी कि आपको लग रहा होगा कि बड़ी लाइट प्रैक्टिस हुई है, ये लाइट नहीं है बच्चों, ये ना बहुत अच्छी प्रैक्टिस है उस टाइम के लिए जब आप कोरोना से उठकर आए, बॉडी इतनी थकी हुई, इतना हिम्मत नहीं होती, इतना एनर्जी नहीं होती कि उठकर बैठ ही जाए। तो जब आप ये धीरे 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 कराएंगे ना, तो एनर्जी आएगी, स्ट्रेंथ आएगी, फिर हार्ट पर जाएंगे। सो आप यंगस्टरों को कोशिश करनी है कि जो हमने सीखा है, जैसा सीखा है, कोशिश करें सबको सिखाए, जिससे कि हम इस कोरोना की चेन को तोड़ सके। आप यंगस्टर तोड़ेंगे, हंसी हंसी में सिखाइए, कैसे भी सिखाइए, बस कराइए, क्योंकि योग ही एक ऐसी चीज है जिससे हम अपने पूरे विश्व को बचाएंगे। सो ओम चैंटिंग से हम अपनी क्लास को ओवर करते, अपने हाथ को ज्ञान मुद्रा बनाएंगे, लंबी गहरी श्वास भरते चले जाएंगे। रिलैक्स करते हैं, एनएसएस टीम को वापस हम सौंपते हैं अब ये कार्यभार। हाँ, थोड़ा सा नेटवर्क इश्यू हो गया था, तो इसके लिए मैं आपसे क्षमा मांगती हूँ, बट बहुत अच्छा हुआ। मैं हैंडओवर करती हूँ एनएसएस टीम को। Thank you so much, ma'am, for such a motivational session and for sparing your valuable time for us. I'm sure this session must have inspired many among us. I would also like to convey my regards to all the NSS faculty members, the council members, and our volunteers for joining it. I now invite Dr. Pooja Saluja, ma'am, for the vote of thanks. Thank you, Muskan. We all recently have faced and been affected by the second wave of COVID-19 pandemic. COVID-19 has a very good recovery rate, but people who are surviving this pandemic have a residual impacts on their physical, physiological, and psychosocial health. There is an immense need for rehabilitation of patients after COVID-19. Thus, considering the post-viral impact, this 3-day workshop on post-COVID rehabilitation by yoga and meditation is surely going to be very helpful for all of us. I, Dr. Pooja Saluja, on the behalf of NSS Shivaji College, would like to thank our speaker, Ms. Babita Singh, for delivering such an informative and positive first session on post-COVID rehabilitation. Ma'am, we are really looking forward for your upcoming sessions. Once again, thank you so much, ma'am, for sparing your valuable time and enlightening us. We extend our thanks to our principal, Dr. Shiv Kumar Sahadev, for always encouraging and motivating us to organize such helpful events.
I would like to thank our NSS convener, Dr. Ruchira Dhingra, for her constant support and guidance. I would also like to thank our NSS student committee and volunteers for successfully organizing the first session and hoping that following session would be more successful. Last but not the least, I would like to thank all the participants for showing their interest in this workshop. Thanks a lot. Have a good day. Thank you so much, ma'am. I would like everyone to stay tuned for our day two event with Ms. Babita Singh with the same enthusiasm and energy. See you guys tomorrow. The feedback